हम यूईटी लाहौर के स्टूडेंट हैं और इस वक्त मैकेट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट में पढ़ रहे हैं और ये हमारा एक प्रोजेक्ट है, सेमेस्टर प्रोजेक्ट, जिसमें हम लोग एक एमो बैग यूज़ कर रहे हैं। एमो बैग बेसिकली क्या होता है, एक बलून होता है जिसको आप जब प्रेस करते हैं तो उसमें से हवा जो है वो एक्सहेल होती है और जब उसे रिलीज़ करते हैं उसमें हवा इनहेल होती है। तो बेसिकली इस प्रोजेक्ट का मकसद क्या है? इस प्रोजेक्ट का मकसद ये है कि जैसे कि आपको पता है अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में इस वक्त वेंटिलेटर्स की बहुत ज़्यादा कमी है। तकरीबन हमारे पास इस वक्त 1500 के करीब वेंटिलेटर्स हैं और जबकि हमारी जो पॉपुलेशन है वो ऑलमोस्ट 23 करोड़ के करीब है। तो इस तरह अगर हम कंपेयर करें तो एक वेंटिलेटर के पीछे हमारे पास तकरीबन 1 लाख की आबादी है, जो कि बहुत ज़्यादा मैसिव है। और जिन लोगों के पास ये सहूलत होती है वेंटिलेटर्स की, तो बहुत ज़्यादा महंगी है। तो इस चीज़ को काउंटर करने के लिए एक प्रोजेक्ट हमने बनाया है, जिसके अंदर हम एक एमो बैग यूज़ कर रहे हैं और एक स्लाइडर ट्रैक मैकेनिज्म यूज़ कर रहे हैं। तो ये इसकी जो आगे जो कंपोनेंट्स हैं वो मेरा जो फ्रेंड को आपको बताएगा। Assalamu alaikum warahmatullah. I'm going to discuss all the components of our project. The first thing we have the TIFA. The TIFA is we control it with we connect it with the laptop for download the program on it, and we have to connect it with the TIFA with the stepper stepper motor driver for because the stepper driver motor send the comments to the stepper motor, and we are going to use the stepper motor because it's controlling about angle and about speed. And we connected stepper motor with cranks length, and there is crank length and slider length and connected length. We connected crank length and slider length with connected length, and there is the pusher for pushing of the ampo bag. आपको एक्सप्लेन करूंगा कि इसकी वर्किंग क्या है। तो ये हमने स्लाइडर क्रैंक मैकेनिज्म बनाया है। इसकी वर्किंग ये है कि ये 0 डिग्री पे मिनिमम पुश देता है। जैसे ये 0 डिग्री से 180 डिग्री पे जाएगा तो ये अपना मैक्सिमम पुश देगा एम बैग मैक्सिमम पुश होगा तो वो मैक्सिमम हवा को खारिज करेगा। इस तरह हमें टाइडल वॉल्यूम अचीव होगा हर एंगल पर। तो हमने 3 किस्म के इसमें टाइडल वॉल्यूम अचीव करने हैं, 200 सेंटीमीटर क्यूब, 300 सेंटीमीटर क्यूब, 400 सेंटीमीटर क्यूब। तो उसके लिए हम सिंपल एंगल्स को कंट्रोल करते हैं और इसके नंबर स्टेप्स को कंट्रोल करते हैं, इस तरह चलाते हैं कि वो उतना टाइडल वॉल्यूम दे। उसके बाद दूसरा हमें पैरामीटर जो कंट्रोल करना है वो आई रेशियोज़ का है। इसमें हम 3 किस्म की आई रेशियोज़ कंट्रोल कर रहे हैं, 1:1:2, 2:2, 2:3 एंड 1:4। और तीसरा पैरामीटर आ जाता है इसमें कि ब्रेथ परमिट्स का। इसमें हम 3 किस्म के ब्रेथ परमिट्स कंट्रोल कर रहे हैं, 16 ब्रेथ परमिट्स एंड 12 ब्रेथ परमिट एंड 8 ब्रेथ परमिट। इन सबको कंट्रोल करने के लिए हम यूज़ कर रहे हैं एनर्जिया का कोड, जिसमें हम सिंपल सी लैंग्वेज से प्रोग्राम टीवा में डालकर और स्टेपलर मोटर के थ्रू एग्जीक्यूट करवा देते हैं जो हमने करवाना होता है। और इसको इंटरफेस करने के लिए हम कीपैड का इस्तेमाल करें। शुक्रिया।